क्या आपको पता है हिचकी क्यों आती है? हिचकी आना एक साइंटिफिक रिएक्शन है और हिचकी के बारे में एक दिमाग हिलाने वाला फैक्ट जो मैं लास्ट में बताऊंगा। तो आपको हिचकी क्यों आती है तो सुनो। जब आपका डायफ्राम यानी सांस लेने वाली मसल अचानक खचक जाती है तो हिचकी आती है और उसी वक्त आपका वॉइस बॉक्स बंद हो जाता है। इससे हिच हिच आवाज निकलती है और दुनिया का सबसे लंबी हिचकी देने का रिकॉर्ड चार्ल्स ऑसबॉर्न के नाम है। इन्होंने लगातार 8 साल तक हिचकी दी। ऐसे ही फैक्ट जानने के लिए लाइक एंड सब्सक्राइब करिए।